हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में अनबॉक्सिंग हाउस में आपका। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारा जितना भी लेटेस्ट वीडियो है वो आपका अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एप्पल आईपैड प्रो स्मार्ट कीबोर्ड के बारे में। ये हमने नया लिया हुआ है, क्या फीचर्स है जो इसे बनाते हैं एक्सपेंसिव। तो दोस्तों, आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे और इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। और दोस्तों हमने मैकबुक लिया हुआ है, तो मैकबुक का अनबॉक्सिंग ऑलरेडी मैंने किया हुआ है। अगर आपने मैकबुक का अनबॉक्सिंग नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखें, क्योंकि इसकी यूज़ के लिए ही मैंने वो आईपैड प्रो स्मार्ट कीबोर्ड लिया हुआ है। ठीक है तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अपने इंट्रो में बताया, आईपैड प्रो स्मार्ट कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं क्या कुछ खास है इसमें और इसके फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे। और देखिए, मैंने इसे परचेज़ किया है अमेज़ॉन से 17,500 में। तो दोस्तों, हम इसका अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, ओपन कर रहे हैं। ये एक रैपर है, इसको हम हटाएंगे। वाओ, अमेजिंग, क्या लुक है, मतलब एकदम एक डायरी का लुक है। अगर आप इसको आईपैड के साथ ऐड करते हैं तो फिर ये ऐसा लगेगा कि हाँ, इसको एकदम डायरी की तरह हम कैरी कर रहे हैं। हाँ दोस्तों, यहाँ पे ये मैग्नेट लगा हुआ है और ये जिप है और इसको हम अटैच करते हैं अपने आईपैड के साथ और देखते हैं कैसा लुक देता है ये आईपैड से अटैच होकर। दोस्तों, ये आईपैड है, इसकी भी इसको अटैच कर रहा हूँ मैं। तो इसको मैं अटैच कर रहा हूँ। अटैच करने के बाद देखिए इसका लुक, देखिए कितना मस्त आ रहा है। दोस्तों, इस वजह से इसे एक्सपेंसिव बनाया गया है। इतना एक्सपेंसिव है, पर अगर आपके अंदर शौक है और जिसको लेना है उसके लिए ये एक्सपेंसिव नहीं है। तो ये कितना मस्त, देखिए अमेजिंग लुक लग रहा है इसमें, कितना अच्छा आ रहा है। और अगर आप चाहें तो इसे ले सकते हैं, क्योंकि विदाउट इसके कीपैड के आईपैड अच्छा नहीं लगेगा और आईपैड यूज़ करने में भी दिक्कत होगा। और अगर ये रहेगा तो इसके साथ हम आराम से आईपैड और इसको यूज़ कर सकते हैं।